हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे अगर आपको किसी भी टाइप की खांसी आती है, अगर आपके सीने में जकड़न है, अगर आपके सीने में बलगम जमा हुआ है या आपको सूखी खांसी की समस्या है, ड्राई कफ की समस्या है, और अगर आपको किसी भी टाइप की एलर्जी कफ है और अगर आपकी खांसी ठीक नहीं हो रही है तो दोस्तों इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिएगा। इस वीडियो में मैं एक ऐसी सिरप का रिव्यू करूंगा जिससे आपके खांसी से संबंधित सभी समस्याएं दूर हो जाएंगी। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं एक बहुत ही गजब के कफ फार्मूले के बारे में जिसका नाम है बेनाड्रिल कफ फार्मूला। इसको आप देख सकते हैं, कुछ इस तरह की पैकिंग है, कुछ इस तरह का लुक है इसका। दोस्तों बेनाड्रिल कफ फार्मूला जो कि 150 ml की पैकिंग में आती है और एक इसकी छोटी भी पैकिंग आती है जो कि 50 ml में आती है। 50 ml की MRP 60 रुपये है, 150 ml की MRP 118 रुपये है। इसको आप देख सकते हैं। बेनाड्रिल सिरप जो कि जॉनसन्स एंड जॉनसन लिमिटेड कंपनी द्वारा बनाया जाता है। अगर इसके केमिकल कंपोजिशंस की बात करें तो इसमें डाइफेनहाइड्रामाइन हाइड्रोक्लोराइड, अमोनियम क्लोराइड, सोडियम सिट्रेट, इसमें 3 तरीके के केमिकल साल्ट्स डाले जाते हैं। डाइफेनहाइड्रामाइन जो कि एक एंटी एलर्जिक दवा है, इससे पता चलता है अगर आपको किसी भी टाइप की एलर्जी की खांसी होगी तो उससे आराम देगा। और अमोनियम क्लोराइड जो होता है एक्सपेक्टोरेंट होता है, इससे ये पता चलता है कि अगर आपके फेफड़े में जकड़न है, अगर आपके फेफड़े में बलगम जमा हुआ है तो उसको ये बाहर करने का काम करेगा। और सोडियम सिट्रेट जो होता है म्यूकोलाइट होता है, मतलब आपके बलगम को, आपके स्पुटम को पतला करने का काम करता है जिससे इजीली आपका बलगम निकल जाता है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसके यूजेस के बारे में, इसके बेनिफिट्स के बारे में कि इसको लेने से आपको क्या क्या फ़ायदे होते हैं, क्या क्या बेनिफिट्स हैं। आपको इतनी ज़्यादा सर्दी लगी हुई है, इतनी ज़्यादा खांसी आती है जिससे आपकी आँखों में पानी आ जाता है, आपकी आँखें लाल हो जाती हैं, आपको बहुत ज़्यादा छींकें आती हैं या आपकी नाक जो है बहती रहती है और आपके गले में शोर हो गया है, आपके गले में सूजन हो गया है, आपके गले में इरिटेशन हो गया है, आपको कोल्ड कफ की समस्या है, इन तमाम समस्याओं को जड़ से ख़त्म कर देती है ये सिरप। सिम्टोमेटिक रिलीफ मिल जाता है, आपको झट से रिलीफ मिल जाता है। एक ही डोज लेने से आपको इन सभी समस्याओं से निजात मिल जाता है। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही ज़बरदस्त जो है सिरप है, बहुत ही ज़बरदस्त काम करती है। अगर इसके डोजेस की बात करें, इसको कितनी मात्रा में लिया जाए जिससे आपको कोई भी साइड इफ़ेक्ट ना हो, तो दोस्तों अगर आप एडल्ट्स हैं, अगर आपकी उम्र 18 साल के ऊपर है तो आप 10 ml सुबह 10 ml शाम में इसको आप ले सकते हैं। और अगर आपकी एज 18 साल के नीचे है, मतलब 10 साल से 18 साल के बीच में है तो आप 8 ml सुबह 8 ml शाम में ले सकते हैं। अगर बच्चों की एज 5 साल से 8 साल के बीच में है तो उनको आप 5 ml दे सकते हैं अप्रॉक्सीमेट। और जो बच्चे 2 साल से 5 साल के बीच में हैं उनको आप 2.5 ml दे सकते हैं। लेकिन एक कंडीशन है, जब भी इस प्रोडक्ट का इस्तेमाल करें या किसी भी एलोपैथिक दवा का इस्तेमाल करें तो उसको मेरे कहने से आप ना इस्तेमाल करें। हाँ, आप अपने फार्मासिस्ट या डॉक्टर की सलाह ले लें तभी उस प्रोडक्ट का इस्तेमाल करें। दोस्तों मैं एक फार्मासिस्ट हूँ, फार्मासिस्ट का रोल होता है कि आपको दवाइयों की सही जानकारी दे जिससे आप दवाइयों के होने वाले साइड इफ़ेक्ट से बच सकें। दोस्तों अब बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट की कि अगर आप इसको लेते हैं तो आपको क्या क्या साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। आपको अधिक नींद आएगी, आपको अधिक सुस्ती लगी रहेगी, आपके पेट में दर्द सा हो सकता है, आपको थोड़ा अजीब सा लग सकता है इस दवा को लेने से। इसी तरह के कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स हैं, हालांकि इतना ज़्यादा सीरियसली आप ना लें। दोस्तों आशा करता हूँ आपको बेनाड्रिल सिरप से संबंधित आपको सभी जानकारी मिल गई होगी। अगर आपको इसके बारे में कोई भी अतिरिक्त जानकारी चाहिए तो आप मेरे से कमेंट में पूछ सकते हैं या आप इंस्टाग्राम पे फॉलो करके आप मेरे से बात कर सकते हैं। मैं इंस्टाग्राम पे जवाब ज़रूर देता हूँ। तो मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में एक नए प्रोडक्ट के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। नमस्कार।